नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट गोपेश धाकड़। आज हम लेकर आए हैं आपके पास हमारा नया टॉपिक सेल, कोशिका। जी हाँ दोस्तों, कोशिका के बारे में आप सभी लोग जानते हैं कि कोशिका क्या होती है। जीवों के शरीर की जो संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है उसे क्या कहा जाता है? कोशिका। आज के इस लेक्चर वीडियो में हम जानेंगे कि कोशिका क्या है, कोशिका को किसने खोजा, कोशिका किन अंगों से मिलकर बनी होती है, कोशिका का निर्माण कैसे हुआ, कोशिका के प्रकार क्या हैं, कोशिका के जो भाग हैं उन भागों के आपके शरीर में क्या क्या कार्य होते हैं, उन सभी चीजों की आज हम बात करने वाले हैं सेल टॉपिक में। देखिए दोस्तों, जो सेल है, सेल के बारे में अपने पास में जो बेसिक चीजें हैं वो बेसिक चीजें ये है कि जो सेल है, सेल का बायोलॉजिकल नेम, सेल का जो वैज्ञानिक नाम है वो क्या है दोस्तों? साइटो। बायोलॉजिकल नेम ऑफ सेल साइटो। और कोशिका के अध्ययन को, स्टडी ऑफ सेल, क्या कहलाएगा आपका? साइटोलॉजी। यहां देखिए, साइटो प्लस लॉजी क्या कहलाया आपके पास में? साइटोलॉजी, जिसको अपन ने बोला स्टडी ऑफ सेल, कोशिका का अध्ययन। इसमें साइटो शब्द किसको शो करता है? कोशिका को। लॉजी इट्स ए पार्ट ऑफ या मीन ऑफ लोगस, और लोगस शब्द का अर्थ होता है अध्ययन करना। लोगस जिसका अर्थ क्या है बेटा? अध्ययन करना। तो कोशिका के बारे में अध्ययन करना क्या कहलाएगा आपके पास में? साइटोलॉजी। क्लियर? इसके बाद में आगे चलते हैं। यहां अपन देखने वाले हैं कि कोशिका को सबसे पहले किसने खोजा। जो कोशिका खोजी गई थी आपकी, वो कोशिका कैसी थी? जीवित थी या मरी हुई थी? तो यहां देखें आप कि सर्वप्रथम कोशिका की जो खोज की गई वो खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने। कोशिका को सर्वप्रथम खोजने वाला जो वैज्ञानिक था उसका नाम है रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक ने सन 1665 में, किसमें? सन 1665 में कॉर्क में सेल्स को खोजा। अब जब इसने देखा कि जो कॉर्क के अंदर खोजी गई कोशिकाएं थी उनका स्वरूप कैसा था? वो मरी हुई कोशिकाएं थी। कॉर्क में खोजी गई कोशिकाएं कैसी थी? मरी हुई कोशिकाएं। यहां आपके पास में क्वेश्चन बनता है कि सर्वप्रथम कोशिका को किसने खोजा? रॉबर्ट हुक ने खोजा। कब खोजा? 1665 में खोजा। किसमें खोजा? कॉर्क में खोजा। जो कोशिकाएं रॉबर्ट हुक ने कॉर्क में खोजी थी उनकी प्रकृति कैसी थी? मरी हुई थी। जब रॉबर्ट हुक ने इन मरी हुई कोशिकाओं को खोजा तो उन्होंने इनको डायरेक्टली सेल नहीं कहा, इनका जो प्राथमिक नाम था वो उसने क्या नाम दिया? सेल्यूली। इसी सेल्यूली को बाद में क्या कहा गया? कोशिका या सेल के नाम से जाना गया। तो ये चीज अपने पास बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है कि सर्वप्रथम कोशिका को किसने खोजा? किसने खोजा? रॉबर्ट हुक ने खोजा। कब खोजा? 1665 में खोजा। किसमें खोजा? कॉर्क में खोजा। कोशिका का प्रकार कैसा था? कोशिका मरी हुई थी। उन्होंने कोशिका को सर्वप्रथम क्या नाम दिया? सेल्यूली नाम दिया। बाद में सेल्यूली नाम को किसमें कन्वर्ट कर दिया गया? सेल में कन्वर्ट कर दिया गया। चूंकि सर्वप्रथम कोशिका को रॉबर्ट हुक ने खोजा तो रॉबर्ट हुक को एक नाम दिया गया इस कोशिका की खोज के ऊपर, फादर ऑफ सेल, कोशिका का जनक। कोशिका का जनक, इस नाम से किस वैज्ञानिक को जाना जाता है? रॉबर्ट हुक को। रॉबर्ट हुक को कोशिका का जनक क्यों कहते हैं? क्योंकि सर्वप्रथम कोशिका को किसके द्वारा खोजा गया था? रॉबर्ट हुक के द्वारा। ये तो बात हुई अपने पास में पहली खोज की, जहां मृत कोशिका खोजा गया। अब मन में सवाल आता है बच्चों के कि सर जीवित कोशिका को भी तो किसी ने खोजा होगा। जीवित कोशिका की खोज के लिए हम हमेशा याद रखेंगे किसको? एंटोनी वान ल्यूएनहोक को। सर्वप्रथम जीवित कोशिका की खोज करने वाले वैज्ञानिक का नाम एंटोनी वान ल्यूएनहोक। इन्होंने कब खोजा? रॉबर्ट हुक के मृत कोशिका की खोज के 9 वर्ष बाद 1674 ईस्वी में एंटोनी वान ल्यूएनहोक ने किसकी खोज की? जीवित कोशिका की खोज की। इनके द्वारा जो जीवित कोशिका खोजी गई वो जीवित कोशिका किसमें खोजी गई? तालाब में इनके द्वारा उस कोशिका की खोज की गई, जिसके लिए अपन बोलते हैं कि जल में। कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि एंटोनी वान ल्यूएनहोक द्वारा खोजी गई जीवित कोशिका कौन से जल में खोजी गई थी? तो आपका आंसर होना चाहिए तालाब का जल। हो सकता है वहां पर एग्जामिनर आपके पास में ऑप्शन में तालाब का जल ना देकर उस जल की प्रकृति आपको दे दे, तो आप जानते हो कि तालाब का जो जल होता है वो जल होता है मीठा जल। तो एंटोनी वान ल्यूएनहोक द्वारा खोजी गई जीवित कोशिका कौन से जल में थी?
मीठे जल में या तालाब के जल में। इन्होंने इस कोशिका को सर्वप्रथम किसमें देखा? बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ और शुक्राणु आदि में इनके द्वारा उस कोशिका को खोजा गया। और इन्होंने जो एंटोनी ल्यूएनहॉक थे, इन्होंने जिस जीवित कोशिका को देखा उसको क्या नाम दिया? एनिमल क्यूल। क्या नाम दिया? एनिमल क्यूल। ये क्वेश्चन आपके पास में बहुत इंपॉर्टेंट है। इस स्लाइड में जो आप क्वेश्चन देख रहे हो, बहुत से क्वेश्चन बनते हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं। वापस से मैं एक बार बता दूं, सर्वप्रथम कोशिका की खोज के लिए पूछा जाएगा रॉबर्ट हुक कब खोज की गई? 1665 में। किसमें खोजी उन्होंने? कॉर्क में। जो कोशिका उन्होंने कॉर्क में खोजी थी उसकी प्रकृति कैसी थी? कैसी थी? वो मरी हुई थी। रॉबर्ट हुक द्वारा खोजी गई कोशिका को रॉबर्ट हुक ने सर्वप्रथम क्या नाम दिया? सेल्यूली। बाद में सेल्यूली को किसमें कन्वर्ट कर दिया गया? सेल में। सर्वप्रथम जीवित कोशिका के लिए अगर बात की जाए तो किस वैज्ञानिक का नाम याद रखेंगे आप? एंटोनी वान ल्यूएनहॉक का। कब इन्होंने जीवित कोशिका की खोज की? 1674 ईस्वी में इन्होंने इसकी खोज की। लगभग रॉबर्ट हुक के 9 वर्ष बाद में इन्होंने इसको खोजा। किसमें खोजा? जल में खोजा। किसके जल में खोजा? तालाब के जल में खोजा। जल की प्रकृति कैसी थी? जल कैसा था? मीठा था। क्लियर? आगे चलते हैं। कोशिका को खोजने के बाद में सबसे बड़ी समस्या आई लोगों के सामने कि कोशिका क्या होती है, इसके बारे में कौन बताएगा? रॉबर्ट हुक ने केवल मृत कोशिका को खोजा, एंटोनी वान ल्यूएनहॉक ने केवल जीवित कोशिका को खोजा, लेकिन ये हमें ये नहीं बता पाए कि कोशिका होती क्या है, कोशिका काम क्या करती है, कोशिका कैसे खुद को डेवलप करेगी। इसके बारे में ना रॉबर्ट हुक बता पाया, ना एंटोनी वान ल्यूएनहॉक बता पाया। फिर आए 1839 में स्लाइडेन और स्वान। स्लाइडेन और स्वान इन दोनों वैज्ञानिकों ने 1 साल के अंतराल के अंदर अपने अपने स्टेटमेंट जारी किए और इन्होंने बताया कि जो जीवों का जो शरीर है, जिसमें जंतु ले सकते हो आप, पादप ले सकते हो, इन सभी का शरीर एक छोटी मौलिक इकाइयों से मिलकर बना है। उस छोटी मौलिक इकाई को क्या कहा? कोशिका कहा। तो कोशिका सिद्धांत जो इन्होंने दिया, उस कोशिका सिद्धांत को मैं डिफाइन कर सकता हूं कि जंतुओं तथा पादपों का शरीर कोशिकाओं तथा उनके उत्पादों से मिलकर बना होता है। इसे ही क्या कहा गया? कोशिका सिद्धांत कहा गया। लेकिन ये जो स्लाइडेन और स्वान का कोशिका सिद्धांत है, ये आपको ये चीज नहीं समझा पाया कि नई कोशिकाओं का निर्माण कैसे होगा। असफल रहने का इसका जो कारण था वो ये नहीं समझा पाए कि नई कोशिकाओं का निर्माण कैसे होता है। जब इन्होंने अपने सिद्धांत को वहीं रोक दिया तो कुछ समय बाद में, आगे चलने के बाद में, एक वैज्ञानिक आए जिनका नाम है विर्चो। साइटोलॉजी के अंदर या हिस्ट्री ऑफ सेल के अंदर विर्चो जी का जो नाम है, यह नाम बड़े सम्मान के साथ लिया जाता है, क्योंकि इन्होंने ही इस जो कोशिका सिद्धांत की थ्योरी है, इस थ्योरी को आगे बढ़ाया और अपने को बताया कि जो नई कोशिकाएं हैं ये अपनी पूर्ववर्ती कोशिकाओं से ही बनती हैं। तो कोशिका सिद्धांत को आगे लेकर चलने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या था? विर्चो। कब लेकर गए? 1855 में इन्होंने इसकी शुरुआत करी। जो कोशिका सिद्धांत है, इस कोशिका सिद्धांत को आगे बढ़ाया और इन्होंने बताया कि जो कोशिकाएं हैं वो कोशिकाएं विभाजन की प्रक्रिया को अपनाती हैं, कोशिकाएं विभाजित होती हैं और नई कोशिकाओं का निर्माण जो पूर्व स्थित कोशिकाएं हैं उनके विभाजन से ही होता है। यह था आपका कोशिका सिद्धांत जो स्लाइडेन और स्वान के द्वारा जारी किया गया। स्लाइडेन और स्वान एक स्थिर जगह तक ही जाकर सीमित रह गए, जो ये हमको नहीं समझा पाए कि नई कोशिकाओं का निर्माण कैसे होता है। इस चीज को विर्चो ने अपने सामने क्लियर किया कि जो पूर्ववर्ती कोशिकाएं हैं ये कोशिकाएं ही विभाजन की प्रक्रिया के द्वारा नई कोशिकाओं का निर्माण करती हैं। क्लियर? आगे चलते हैं। आपके पास में डायग्राम में एनिमल सेल, प्लांट सेल दोनों दिख रही है। इसके जो पार्ट्स हैं, गोल्जी बॉडीज, माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसको अंतःप्रद्रव्य जालिका कहा जाता है, राइबोसोम, इनकी स्थिति यहां पर है। न्यूक्लियस जो है उसकी जो स्थिति होगी प्लांट सेल और एनिमल सेल में, एनिमल सेल में लगभग ये बिल्कुल सेंट्रल के अंदर होगा। जो प्लांट सेल है इसमें जो इसका ये बिल्कुल ये हिस्सा है जिसको अपन बोलते हैं कि इसकी परिधि के पास में होता है केंद्रक। क्रोमोसोम्स वगैरह हैं दोनों केंद्र के अंदर आपको इनकी स्थिति दिखाई दे रही है। लाइसोसोम वगैरह है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, साइटोप्लाज्म है, सेंट्रोसोम्स वगैरह हैं, सेल वॉल है। ये सारे के सारे जो पार्ट्स हैं वो एनिमल सेल और प्लांट सेल्स के हैं। डायग्राम के द्वारा आप इनको देख सकते हैं कि किसकी स्थिति कहां पर है। देखिए जो स्लाइड आपको यहां पर दिख रही है, इस स्लाइड के बारे में बहुत से ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनको पूछा जाएगा एग्जाम्स के अंदर। और ये जब क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो इतना याद रखना बेटाओ
जितने स्टेटमेंट मैंने यहां पर आपके सामने लिखे हुए हैं, ये सारे के सारे ऑलरेडी एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे गए। अब देखें, हम बात करें कि जो कोशिका है, कोशिका को आकार के हिसाब से किस प्रकार से देखा गया। अगर मैं बात करूं कि इस संसार के सभी जीवों की अपन बात करें, तो संसार के सभी जीवों में जो सबसे छोटी कोशिका है वो होती है माइक्रोप्लाज्मा की। संसार के सभी जीवों में अगर सबसे बड़ी कोशिका की बात की जाए तो वो होती है शुतुरमुर्ग का अंडा। सबसे छोटी माइक्रोप्लाज्मा, सबसे बड़ी शुतुरमुर्ग का अंडा। अगर मनुष्यों की बात की जाए तो मनुष्यों में जो सबसे छोटी कोशिका होगी वो होती है शुक्राणु। शुक्राणु किसमें पाए जाएंगे? नर में। तो हम कह सकते हैं कि मनुष्यों में जो सबसे छोटी कोशिका है वो नर में स्थित होती है। किसके रूप में? शुक्राणु के रूप में। मनुष्य की सबसे बड़ी कोशिका अंडाणु, अंडाणु किसमें उपस्थित होगा? मादा में। सबसे छोटी नर में शुक्राणु, सबसे बड़ी मादा में अंडाणु। ये तो हो गई नर में, मनुष्यों में सबसे छोटी और सबसे बड़ी कोशिका की बात। लेकिन एक कोशिका ऐसी भी है जो ना छोटी ना बड़ी, उसको लंबाई के हिसाब से देखा जाएगा कि मनुष्य की सबसे लंबी कोशिका, जिसको क्या कहा जाता है? न्यूरॉन, तंत्रिका कोशिका। और तंत्रिका कोशिका के बारे में आपको बताना चाहूंगा कि तंत्रिका कोशिका मनुष्य के शरीर की एकमात्र ऐसी कोशिका है जिसमें कभी भी विभाजन नहीं होता है। आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि मानव शरीर की एकमात्र ऐसी कोशिका जो विभाजन रहित होती है वो कौन सी है? बताओ। न्यूरॉन। अगर न्यूरॉन में विभाजन नहीं होता है तो एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए कि न्यूरॉन आपके मस्तिष्क में है, और मस्तिष्क में अगर ट्यूमर हो जाए तो उसे ब्रेन ट्यूमर कहा जाता है। और ट्यूमर क्या है? एक प्रकार का अनियंत्रित रूप से होने वाला कोशिका विभाजन। जब न्यूरॉन में विभाजन ही नहीं हो रहा है तो ब्रेन ट्यूमर तो होने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होना चाहिए। सोचने वाली बात है, आखिर ऐसा क्या कारण है कि ब्रेन ट्यूमर होता है जबकि न्यूरॉन में विभाजन नहीं होता है? इसको थोड़ा सा देखें। यहां मानव की अविभाजित कोशिका कौन है? न्यूरॉन। न्यूरॉन में विभाजन नहीं होगा, यह बिल्कुल करेक्ट है। लेकिन हमारा जो ब्रेन है, जो मस्तिष्क है, इसका जो निर्माण होता है वो न्यूरॉन प्लस ग्लियल सेल्स, न्यूरॉन और ग्लियल सेल से मिलकर होता है, जिसमें प्रेजेंस ऑफ न्यूरॉन 90% एंड प्रेजेंस ऑफ ग्लियल सेल 10% होती है। इन 90% न्यूरॉन प्लस ग्लियल सेल, 90% न्यूरॉन प्रेजेंट है और 10% ग्लियल सेल प्रेजेंट है। इस 90% भाग में विभाजन नहीं होगा, लेकिन ये जो 10% भाग है ग्लियल सेल, इनमें तीव्र गति से विभाजन होता है। तो जब तीव्र गति से कोशिकाएं अनियंत्रित रूप से विभाजित होना स्टार्ट कर देती हैं तो वो आगे चलकर किसका रूप ले लेती है? ट्यूमर का। अपने सिर वगैरह में देखते हो आपकी गिठान हो जाती है, वो गिठान क्या है? ये किसी प्रकार का रोग नहीं है। अनियंत्रित रूप से कंटिन्यूटी के साथ यदि सेल डिवीजन हो रहा है, कोशिका विभाजन हो रहा है, तो वो किसका रूप ले लेंगे आगे चलकर? ट्यूमर का। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि मानव शरीर की एकमात्र अविभाजित कोशिका कौन सी है आपके पास में? न्यूरॉन है। फिर भी अपने को ब्रेन ट्यूमर होता है किस सेल के कारण? ग्लियल सेल में होने वाले अनियंत्रित विभाजन के कारण हमें कौन सा रोग हो जाता है? ब्रेन ट्यूमर। आगे चलें। मानव की सबसे तेज गति से विभाजित होने वाली कोशिका कौन सी है? बताओ। लीवर। इस लीवर के बारे में आपको जानना थोड़ा सा जरूरी है। देखें, जो लीवर है अपना, इस लीवर का निर्माण कूपर सेल्स और हेपेटिक सेल से मिलकर होता है। कौन कौन सी सेल? कूपर सेल और हेपेटिक सेल से मिलकर होता है। जो व्यक्ति लगातार शराब का सेवन करते हैं या जहर वगैरह जो खा लेते हैं, वो शराब और जहर मनुष्य की लीवर की कौन सी सेल्स को डैमेज करेगी? कूपर सेल्स को।
लगातार रूप से अगर आप शराब का सेवन कर रहे हो तो आपके लीवर की कौन सी सेल्स डैमेज होना स्टार्ट हो जाएंगी? कूपर सेल्स डैमेज होना स्टार्ट हो जाएंगी। लेकिन ये एक सौभाग्य की बात है आप लोगों के लिए कि कूपर सेल्स जब डैमेज होना स्टार्ट होती हैं तो हेपेटिक सेल्स जो इसकी जिगरी जान है वो एक ही चीज बोलती है इसको कि भाई अभी हम जिंदा हैं, टेंशन ना ले, तेरा मालिक धन शराब पी रहा है, तू बर्बाद हो रहा है, मैं बैठा हूं, मैं तेरा इलाज करूं। ये जो हेपेटिक सेल है ये कूपर सेल का इलाज करती है, मरम्मत करती है। तो अपन कह सकते हैं कि कूपर सेल का डॉक्टर कौन सी सेल कहलाएगी? हेपेटिक सेल। इसको हेपेटिक सेल को नाम दिया गया लीवर का डॉक्टर, लीवर का दर्जी। किसको कहोगे आप? हेपेटिक सेल को। हेपेटिक सेल को लीवर का डॉक्टर कहा जाता है। क्यों? क्योंकि जो कूपर सेल्स हैं इन कूपर सेल्स की मरम्मत का कार्य कौन सी कोशिकाएं करती हैं? हेपेटिक कोशिकाएं। मनुष्य के द्वारा जहर का सेवन करने पर या लगातार रूप से शराब का सेवन करने पर लीवर की कौन सी कोशिकाएं मर जाती हैं? कूपर कोशिकाएं मर जाती हैं। कूपर कोशिकाएं यदि खराब हो तो कूपर कोशिकाओं की मरम्मत करने का कार्य कौन सी कोशिकाओं के द्वारा होता है? हेपेटिक सेल्स के द्वारा। लीवर का निर्माण कौन कौन सी कोशिकाओं से मिलकर हुआ? कूपर कोशिकाएं और हेपेटिक कोशिकाएं। हेपेटिक कोशिकाएं आपके लिए लीवर में एज ए डॉक्टर वर्क करेंगी। तीसरी बात कि यहां पर जो कूपर सेल्स और हेपेटिक सेल्स की बात है, मैंने आपको बताया कि लीवर यदि किसी का खराब भी हो रहा है, जो व्यक्ति अनियमित रूप से अगर शराब का सेवन कर रहे हैं, जिनके लीवर की दिक्कत होती है, तो लीवर हमारे बॉडी का एक ऐसा ऑर्गन है कि जो अपने आप को सेल्फ रिकवर कर लेता है, खुद रिकवर कर सकता है लीवर अपने आप। कैसे? अगर आप लगातार रूप से नियमित रूप से शराब का सेवन कर रहे हो, आप बीच में 2 से 3 महीने का आप गैप ले लीजिए, जब तक कि हेपेटिक सेल को मौका मिल जाएगा आपके लीवर को सही करने का। क्योंकि अंदर जो खराब होगा लीवर में वो कूपर सेल्स खराब होती है, हेपेटिक सेल्स नहीं। तो हेपेटिक सेल्स क्या करेंगी? कूपर सेल्स को जल्दी जल्दी रिकवर करना स्टार्ट करेंगी। इसका मतलब ये कतई नहीं है कि आप लगातार रूप से आप शराब का सेवन करो। ये जितने भी अल्कोहलिक चीज वगैरह हैं, शराब या धूम्रपान वगैरह, ये सेहत के लिए बहुत हानिकारक है। इनसे जितना आप बच के रहोगे उतना ही आप स्वस्थ जीवन का आनंद ले पाओगे। ये नहीं कि यहाँ पर भाई सर कह रहे हैं कि कूपर सेल्स खराब हो रही है, कोई बात नहीं, लगातार रूप से पिए जाओ और फिर 2-3 महीने के लिए छोड़ दो, ऐसा कुछ नहीं है। अगर भगवान ना चाहे हेपेटिक सेल्स अगर तुम्हारी खराब होना स्टार्ट होगी तो कूपर सेल्स को सही करने वाला कोई नहीं बचेगा। जब डॉक्टर साहब ही हमारे चल बसे तो इन सरपंच साहब का कौन क्या करेगा? कोई कुछ नहीं कर सकता भैया। तो इसलिए जितनी भी नशे की चीजें इन सबसे दूर रहें। आगे चलते हैं। देखिए प्रोकैरियोटिक सेल्स और यूकैरियोटिक सेल्स में अंतर। प्रोकैरियोटिक सेल्स जो होती हैं इनमें कोशिका में झिल्ली युक्त संगठित केंद्रक नहीं होता है। केंद्रक विहीन कोशिका कौन सी होगी? प्रोकैरियोटिक। यूकैरियोटिक सेल्स जो हैं इनमें सुविकसित केंद्रक पाया जाता है। आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है कि सुव्यवस्थित केंद्रक निम्न में से किन कोशिकाओं में पाया जाता है? प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में से। तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? यूकैरियोटिक कोशिकाएं। सेकेंड डिफरेंस की मैं बात करूं कि जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं हैं इनके सभी कोशिकांग पूर्णतः विकसित अवस्था में नहीं होते हैं, जबकि यूकैरियोटिक कोशिकाओं के जितने भी कोशिकांग हैं सभी कोशिकांग पूर्णतः विकसित अवस्था में होते हैं। थर्ड पॉइंट की अपन बात करें, जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं हैं इनमें जो कोशिका भित्ति है ये इंपॉर्टेंट चीज है। क्वेश्चन पूछा गया है, एसएससी ने पूछा था कि प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? न्यूरॉन की। जबकि जो यूकैरियोटिक कोशिकाएं हैं, यूकैरियोटिक कोशिकाओं में कौन सा प्रोटीन उपस्थित होता है? हिस्टोन प्रोटीन। इनके जो गुणसूत्र हैं इन गुणसूत्रों में हिस्टोन प्रोटीन प्रेजेंट नहीं होगा। यूकैरियोटिक कोशिकाएं हैं इनमें हिस्टोन प्रोटीन प्रेजेंट होता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रहना चाहिए कि हिस्टोन प्रोटीन कौन सी कोशिकाओं में पाया जाता है, कौन सी कोशिकाओं में अनुपस्थित होता है। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं के उदाहरण की बात करें अपन, साइनोबैक्टीरिया, आर्की बैक्टीरिया, विषाणु, बैक्टीरियाफेज, माइक्रोप्लाज्मा, नील हरित शैवाल, ये सब प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं के उदाहरण है। कई बार एग्जामिनर आपसे पूछ लेता है कि निम्न में से कौन सा जीव प्रोकैरियोटिक कोशिका से रिलेट करता है या निम्न में से कौन सा जीव यूकैरियोटिक सेल से रिलेट करता है। तो यूकैरियोटिक कोशिकाएं जो हैं इनमें जितने भी जीवित जंतु कोशिकाएं, प्रोटोजोआ हैं, सारे जीव, पादप कोशिका वगैरह, जंतु वगैरह सब किसमें आते हैं? यूकैरियोटिक कोशिकाओं के अंदर। आगे चलते हैं।
जंतु कोशिका और पादप कोशिका में अंतर। देखिए ये इससे जो रिलेटेड क्वेश्चंस हैं कि जंतु कोशिका क्या होती है, पादप कोशिका क्या होती है, जितने भी हम लोग जीव हैं, मनुष्य हो या जानवर हो, हम में जो कोशिका उपस्थित होगी वो कौन सी कोशिका होगी, आपकी जंतु कोशिका। पादपों में जो कोशिका प्रेजेंट होगी इसको हम क्या बोलेंगे, पादप कोशिका। जंतु कोशिका और पादप कोशिका की अगर मैं आकार की बात करना चाहूं यहां पर, तो जो जंतु कोशिका है ये आकार में छोटी और पादप कोशिका जो है वो आकार में बड़ी होती है। जंतु कोशिका प्राय आकार में छोटी होती है, पादप कोशिका जंतु कोशिका से क्या होगी, आकार में बड़ी होगी। दूसरे अगर मैं डिफरेंस की बात करूं तो जो जंतु कोशिकाएं हैं इनमें कोशिका भित्ति सेल मेम्ब्रेन अनुपस्थित रहती है, जबकि पादप कोशिका में कोशिका भित्ति उपस्थित रहती है। जंतु कोशिका में प्लास्टिड्स या लवक अनुपस्थित रहेंगे, जबकि पादप कोशिका में लवक उपस्थित होते हैं। जंतु कोशिका की जो रसदानी है वो बहुत छोटी और अस्थायी होती है, जबकि पादप कोशिका की जो रसदानी है ये पूर्णतः विकसित और स्थायी होती है। जंतु कोशिका का जो आकार है, अभी मैंने आपको डायग्राम बताया था, उसमें लगभग ये कैसा होता है, वृत्ताकार होता है, जबकि जो पादप कोशिका है इस पादप कोशिका का आकार कैसा होता है, आयताकार होता है। जंतु कोशिका में तारककाय और सेंट्रियोल्स उपस्थित रहते हैं, जबकि पादप कोशिका में तारककाय और सेंट्रियोल्स अनुपस्थित रहेंगे। ये यहां पर मैंने आपको अंतर बताया कि जंतु कोशिका और पादप कोशिका में क्या अंतर होता है। अगला टॉपिक अपने पास में कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली की मैं बात करूं, कोशिका झिल्ली को अन्य किस नाम से जाना जाता है, कोशिका झिल्ली को प्लाज्मा झिल्ली के नाम से भी जाना जाता है। कोशिका झिल्ली का उन्नत नमूना कब पेश किया गया, कोशिका झिल्ली का उन्नत नमूना 1972 में सिंगर और निकोलसन ने दिया। सिंगर और निकोलसन नाम के दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने 1972 में कोशिका झिल्ली का आकार, कोशिका झिल्ली का रूप हमारे सामने रखा। दूसरे अगर मैं पॉइंट की बात करूं तो जो कोशिका झिल्ली है ये कोशिका झिल्ली पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में पाई जाती है, और जो कोशिका झिल्ली रहेगी आपकी, इस कोशिका झिल्ली के अंदर ही कोशिका के सभी अंग बने हुए होते हैं। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज पूछी जाती है कोशिका झिल्ली से रिलेटेड आपसे, वो एग्जामिनर पूछता है कि जो कोशिका झिल्ली है, कोशिका झिल्ली की प्रकृति कैसी होगी। ये चयनित पारगम्य प्रकृति की होती है। क्लियर, आगे चलते हैं। कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति के बारे में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कोशिका भित्ति का निर्माण किससे होता है, कोशिका भित्ति किसकी बनी हुई होती है, तो कोशिका भित्ति आपके पास में सेल्यूलोज और हेमीसेल्यूलोज की मिलकर बनी होगी। कोशिका भित्ति का कार्य क्या है, पादप कोशिका को आकार प्रदान करना। अब यहां मैंने पादप कोशिका का नाम लिया, जंतु कोशिका का नाम नहीं लिया, तो आपको समझ आ जाना चाहिए कि जो कोशिका भित्ति है ये कोशिका भित्ति केवल और केवल पादप कोशिका में पाई जाती है, जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति अनुपस्थित रहेगी। देखिए ये टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, अंतःप्रद्रव्ययी जालिका, जिसको एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम ER के नाम से भी जाना जाता है। अंतःप्रद्रव्ययी जालिका के बारे में ये जो सारे पॉइंट्स हैं इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस कई बार एग्जाम्स के अंदर पूछे गए हैं, तो इस टॉपिक को थोड़ा ध्यान से समझें। सबसे पहले मैं बात करूंगा अंतःप्रद्रव्ययी जालिका की कि इसकी खोज किसने की। पोर्टर और थॉमसन ने सन 1945 में अंतःप्रद्रव्ययी जालिका को खोजा। एकमात्र ऐसा कोशिकांग जो केंद्रक से जुड़ा होता है, यह बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है कि एकमात्र उस कोशिकांग का नाम बताइए जो केंद्रक के साथ जुड़ा हुआ होगा, वो कौन है आपका, अंतःप्रद्रव्ययी जालिका। जो अंतःप्रद्रव्ययी जालिका है ये आपकी कोशिका को आंतरिक सुरक्षा प्रदान करने का कार्य करती है। इसी कारण इसे कोशिका का आंतरिक कंकाल भी कहा जाता है। कई बार एग्जामों में क्वेश्चन आया हुआ है, कोशिका का आंतरिक कंकाल के नाम से किसे जाना जाता है, अंतःप्रद्रव्ययी जालिका को। अंतःप्रद्रव्ययी जालिका के अगर मैं भाग की बात करूं तो अंतःप्रद्रव्ययी जालिका को दो भागों में बांटा गया, खुरदरी अंतःप्रद्रव्ययी जालिका और चिकनी अंतःप्रद्रव्ययी जालिका। खुरदरी अंतःप्रद्रव्ययी जालिका की अगर अपन बात करें तो खुरदरी अंतःप्रद्रव्ययी जालिका जो होगी वो क्या होगी कि जिस ER पर
राइबोसोम उपस्थित होंगे उसे क्या बोलेंगे अपन, रफ ईआर, खुरदरी अंतःप्रदिवेश जालिका। चिकनी अंतर्द्रव्य जालिका क्या होगी कि जिस पर राइबोसोम अनुपस्थित होंगे, जिस ईआर पर राइबोसोम अनुपस्थित होते हैं उसे क्या बोलते हैं अपन, चिकनी या सॉफ्ट ईआर। ठीक है, इसका एक पॉइंट और जो आपको बहुत अच्छे से याद रखना पड़ेगा कि जो खुरदरी अंतःप्रदिवेश जालिका है ये किसका निर्माण करती है, तो जो कोशिका में प्रोटीन का जो निर्माण होगा उसका कार्य किसके द्वारा किया जाएगा, अंतःप्रदिवेश जालिका के द्वारा। और वसा की अगर मैं बात करूं तो वसा का जो निर्माण होगा, वसा का निर्माण किसके द्वारा किया जाएगा, चिकनी अंतःप्रदिवेश जालिका के द्वारा। जो अपनी खुरदरी अंतःप्रदिवेश जालिका है यह प्रकाश संश्लेषण में भाग लेने का कार्य करती है, जबकि जो चिकनी अंतःप्रदिवेश जालिका है यह प्रकाश संश्लेषण में भाग नहीं लेती है। आगे बात करें अपन गोल्जी काय की। गोल्जी काय बोले तो ये तुम्हारा ड्राइवर है, कोशिका का ड्राइवर, यातायात केंद्र। देखो गोल्जी काय जो है, गोल्जी काय की खोज किसने की, कैमिलो गोल्जी ने की। कब की, 1898 में की। इसके व्यास की अगर मैं बात करूं तो 0.5 माइक्रोमीटर से 1.0 माइक्रोमीटर का होता है। इसका जो कार्य है वो द्रव्य के परिवहन करना, द्रव्य का परिवहन कोशिका में एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना, कोशिका के एक अंग से दूसरे अंग तक जो लेकर जाएगा, जितना भी कोशिका के द्रव्य हैं उनको ले जाने वाला कौन होगा, गोल्जी काय। चूंकि ये द्रव्यों के परिवहन का कार्य करता है इसीलिए गोल्जी काय को कोशिका का यातायात केंद्र भी कहा जाता है। गोल्जी काय किसके निर्माण का प्रमुख स्थान है, यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है आपके पास में। तो ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड, वापस से इस चीज को अच्छे से याद रखना, ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड के निर्माण का जो प्रमुख स्थान है वो क्या है, गोल्जी काय। एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि गोल्जी काय को याद रखने के लिए आपको क्या आवश्यक है कि आपके सेल्स में जो ग्लाइकोप्रोटीन है या ग्लाइकोलिपिड है इसका निर्माण स्थल कहां है, गोल्जी काय। अगला है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया ये है भैया हमारे बॉलीवुड का सलमान खान। क्या है, बॉलीवुड का सलमान खान। आपकी जो कोशिका है उसका सलमान खान है एक तरीके से, कि ये ना है, अपन कहते हैं ना कि बॉलीवुड में सलमान खान या खान ब्रदर्स को हटा दिया जाए तो मूवीज नहीं चलती हैं, ये क्रेज बना रखा है लोगों ने। तो वही बात, ये सेल का सलमान खान किसको कहा जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाएगा। क्यों कहा जाएगा, देखिए माइटोकॉन्ड्रिया जो है इसे कोशिका का शक्ति गृह, पावर हाउस ऑफ सेल के नाम से जाना जाता है। किसको, माइटोकॉन्ड्रिया को। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज के बारे में बहुत से लोग हैं जो संशय में रहते हैं। मैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर दूं कि जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसमें 3 वैज्ञानिकों के बारे में आपको याद रखना जरूरी है, अल्टमैन, कोलिकर और सी बेंडर। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया की जो खोज है इसकी खोज का श्रेय जाता है अल्टमैन और कोलिकर को। अब माइटोकॉन्ड्रिया की खोज तो किसने करी, अल्टमैन ने और कोलिकर ने, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया को माइटोकॉन्ड्रिया नाम किसके द्वारा दिया गया, सी बेंडा के द्वारा। तीनों वैज्ञानिकों के बारे में आपको याद रहना आवश्यक है। इसमें एक चीज मैंने यहां देखो नीचे वाली स्लाइड में रखी है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बहुत बनते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कि जब सेल के अंदर श्वसन की प्रक्रिया होती है तो इस श्वसन की प्रक्रिया में किसका निर्माण होता है बेटा, क्रेब्स का। जब क्रेब्स बनना स्टार्ट होते हैं तो क्रेब्स जनरेट करते हैं किसको, एटीपी को, और लगभग 38 एटीपी मिलकर एक ग्लूकोज का अणु का निर्माण करती हैं और वो एक ग्लूकोज का अणु हमें ऊर्जा प्रदान करता है। एग्जामिनर कई बार हमसे पूछ सकता है कि कितने एटीपी अणु मिलकर एक ग्लूकोज के अणु का निर्माण करेंगे, तो आपका आंसर होना चाहिए कितना, 38 एटीपी। आगे चलते हैं, राइबोसोम। राइबोसोम बोले तो कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री, इंजन ऑफ सेल। कोशिका का इंजन किसे कहा जाएगा, राइबोसोम को। कोशिका में प्रोटीन फैक्ट्री के नाम से किसको जाना जाएगा, राइबोसोम को। राइबोसोम की खोज किसने की, सन 1953 में जॉर्ज पैलेड ने राइबोसोम की खोज की। राइबोसोम याद रखा गया क्यों, क्योंकि ये झिल्ली रहित
सबसे छोटा कोशिकांग है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है ये। झिल्ली रहित सबसे छोटा कोशिकांग कौन सा होता है? राइबोसोम। राइबोसोम कितने प्रकार के होते हैं? 2 प्रकार के, 70S और 80S। 70S छोटा प्रोकैरियोटिक सेल्स के अंदर, 80S बड़ा यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर। केंद्रक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके पास में, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत पूछे गए हैं। केंद्रक के बारे में हम थोड़ा सा विस्तार से भी जानकारी करेंगे, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में काफी आने वाले हैं। देखो, सबसे पहली बात करूं मैं, केंद्रक की खोज सन 1831 में किसके द्वारा की गई? रॉबर्ट ब्राउन। किसके द्वारा की गई? रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा। केंद्रक के खोजकर्ता का नाम रॉबर्ट ब्राउन। सन क्या रहने वाला है आपका? 1831। दूसरी बात, जो केंद्रक है, केंद्रक को कोशिका का मस्तिष्क, कोशिका का दिमाग, माइंड ऑफ सेल के नाम से, ब्रेन ऑफ सेल के नाम से किसे जाना जाता है? केंद्रक को जाना जाता है। क्यों? क्योंकि ये कोशिका के नियंत्रण का कार्य करता है। इसका जो कार्य होगा, कोशिकाओं के डीएनए का संचय किसके द्वारा किया जाता है? केंद्रक के द्वारा किया जाता है। कोशिका विभाजन में भाग कौन लेता है? केंद्रक लेता है। राइबोसोम के जनन का कार्य कौन करेगा? केंद्रक करेगा। कोशिका को नियंत्रित करने का कार्य कौन करेगा? केंद्रक करेगा। इसमें एक चीज देखें आप, नीचे लिखी है मैंने, केंद्रक, गुणसूत्र, आरएनए, डीएनए और जीन। इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। देखो, अपने को बताया गया कि जो जीन होते हैं ये आनुवांशिकी लक्षणों की वंशानुगति के लिए उत्तरदायी होते हैं। अब मैं अगर आपसे पूछ लेता हूं कि भैया आनुवांशिकी लक्षणों के लिए उत्तरदायी कारक कौन होगा, और ऑप्शन में मैंने जीन नहीं दिया, तब आपका ऑप्शन क्या होना चाहिए? कंफ्यूजन? आपका आंसर होना चाहिए आरएनए, डीएनए। कि सर आरएनए डीएनए भी अगर ऑप्शन में ना हो तो आंसर होना चाहिए गुणसूत्र, और गुणसूत्र भी अगर ऑप्शन में ना हो तो आंसर होना चाहिए आपका केंद्रक। क्यों? क्योंकि केंद्रक में उपस्थित होता है कौन? गुणसूत्र। गुणसूत्र में क्या पाए जाते हैं? आरएनए, डीएनए। आरएनए, डीएनए में क्या पाया जाता है? जीन। और जीन को क्या कहते हो आप? आनुवांशिकी लक्षणों के वंशानुगति का आधार। कि आनुवांशिक जो लक्षण हैं इनकी वंशानुगति होगी तो किसके आधार पर होगी? जीन के आधार पर। अब जीन प्रेजेंट है किसमें? आरएनए, डीएनए में। तो आरएनए, डीएनए भी एक माध्यम हुआ आनुवांशिक लक्षणों को पहुंचाने का। आरएनए, डीएनए किसमें उपस्थित है? गुणसूत्र में। तो गुणसूत्र भी एक माध्यम किसका हुआ? आनुवांशिक लक्षणों की वंशानुगति का। गुणसूत्र किसमें उपस्थित है? केंद्रक में। तो केंद्रक भी क्या हुआ? आनुवांशिक लक्षणों की वंशानुगति का एक माध्यम। तो यह आपको याद रहना चाहिए कि केंद्रक, केंद्रक में क्या उपस्थित है आपके पास में? गुणसूत्र, गुणसूत्र में आरएनए, डीएनए, आरएनए, डीएनए में जीन। तो इन चारों चीजों में से यदि आपको ऑप्शन में कोई भी एक चीज देखने को मिल जाती है कि जो आनुवांशिकी लक्षणों के लिए उत्तरदायी कारक माना जाए, तो सबसे पहले आपका आंसर होना चाहिए जीन। यदि जीन नहीं दिया हुआ है तो आरएनए, डीएनए। आरएनए, डीएनए नहीं दिया हुआ है तो गुणसूत्र, और गुणसूत्र भी नहीं दिया हुआ है तो केंद्रक। क्लियर? चले आगे। तारककाय, बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये हमारा। देखिए, तारककाय की खोज वॉन बेंडन ने सन 1887 में की। अब तारककाय का जो काम क्या है? तारककाय कोशिका विभाजन के लिए उत्तरदायी होता है या कोशिकाओं के पुनर्निर्माण के लिए। अब एग्जामिनर आपसे ये तो पूछेगा नहीं कि निम्न में से कौन सा कोशिकांग कोशिका पुनर्निर्माण के लिए उत्तरदायी है। तारककाय से रिलेटेड 2 क्वेश्चन आपके पास में बनते हैं और दोनों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिनको मैं पहले डिस्कस कर चुका हूं। तारककाय का कार्य क्या है? कोशिका का विभाजन करना। सबसे ज्यादा कोशिका विभाजन किसमें होता है? लीवर में। तो मैं कह सकता हूं कि सर्वाधिक मात्रा में तारककाय प्रेजेंस अपनी कहां शो करता है? लीवर में। तारककाय का कार्य है कोशिका विभाजन करना। कोशिका कहां विभाजित नहीं होती है? कोशिका विभाजन किसमें नहीं होता है? न्यूरॉन में। दैट मींस जो तारककाय है किसमें अनुपस्थित होगा? न्यूरॉन में। सर्वाधिक मात्रा में किसमें उपस्थित होगा? लीवर में। न्यूनतम मात्रा में किसमें उपस्थित होगा? लीवर में, सॉरी न्यूरॉन में। आगे चलते हैं। लाइसोसोम। लाइसोसोम बहुत ही गंदी चीज है भैया हमारी। सुसाइड बॉम्ब, ग्रेवयार्ड ऑफ सेल, ऐसे भिन्न भिन्न नामों से किसको जाना जाता है? लाइसोसोम को। लाइसोसोम के बारे में आपको बताना चाहूं, सन 1958 में डी डुबे के द्वारा किसको खोजा गया? लाइसोसोम को खोजा गया।
लाइसोसोम बहुत ही सिस्टम वाला आदमी है। ये साफ कहता है कि मुझे कोशिका में कोई लफड़ा करने वाला आदमी नहीं चाहिए। अगर कोई भी कोशिकांग क्षतिग्रस्त हो जाता है या मर जाता है, लाइसोसोम जाता है, डकार मारता है, सिस्टम खत्म। इसीलिए इसको किस नाम से जाना गया? एटम बॉम्ब, सुसाइड बैग, ग्रेवयार्ड ऑफ सेल। ये तीनों नाम है किसके? लाइसोसोम के। लाइसोसोम को तीनों नाम क्यों दिए गए? क्योंकि भैया ये कोशिका के क्षतिग्रस्त अंगों को खत्म कर देता है। रसदानी, रसदानी का कार्य क्या है? रसदानी का कार्य होता है जल संग्रहण का। इसमें ये किससे आवृत होती है? टोनोप्लास्ट के द्वारा ये आवृत होती है, ढकी हुई होती है। उम्मीद करता हूं सेल से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स हमने यहां पर पढ़े आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। फिर भी यदि किसी भी टॉपिक से रिलेटेड या किसी भी स्टेटमेंट से रिलेटेड आपको अगर कोई भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट के माध्यम से हम तक अपनी समस्या को पहुंचा सकते हैं। यदि आपको हमारी ये मेहनत अच्छी लगी हो, आपको वीडियो यूजफुल लगा हो, तो इसको अपने मित्रों के साथ में शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के बीच में हमारे चैनल को फैलाएं आप लोग, ताकि जो बच्चे साइंस से डरते हैं वो बच्चे हमारे साथ जुड़कर हमारी इस मुहिम का एक हिस्सा बन सकें और अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स लाकर अपने एक उज्जवल भविष्य का निर्माण कर सकें। धन्यवाद।